इस तरह से जो है आप लोग किसी भी टीवी में इस किट को सेट कर सकते हैं और बढ़िया साउंड होगा, कोई दिक्कत नहीं। कभी कभी क्या होता है, इसका साउंड का जो हमारा ट्रैक होता है उसमें मिसिंग आ जाती है दोस्तों। तो इस सिचुएशन में आप अगर ऐसी बार बार बदलते रहते हैं, या क्योंकि ये बहुत पुराना किट हो गया है अब LG, सैमसंग, सोनी ये सब, तो इस वजह से जो है आपको अगर ज़्यादा परेशानी हो रही है तो इस किट का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी दोस्तों का MK इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्निकल गुरु यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों ये LG CRT टीवी है, फ्लैट राउंड मॉडल। कुछ दिन पहले मैंने, लगभग 1 महीने पहले मैंने इसका एक वीडियो दे रखा था, जिसमें कि इसमें फॉल्ट था साउंड का। तो साउंड का फॉल्ट मैंने निकाल तो दिया, किंतु एक बार फिर से इसमें जो है साउंड का फॉल्ट आ गया है। तो अगर आप वो वीडियो नहीं देख पाए हैं तो आप देख लीजिएगा, चैनल पे दे रखा हूँ मैं LG CRT टीवी साउंड प्रॉब्लम करके। लेकिन अभी जो मैं इसमें सिचुएशन देख रहा हूँ दोस्तों, कि मेरे पास किसी कारण से जो है इसमें अलग से ऑडियो किट लगाने की ज़रूरत है। तो मैं अभी 1 महीने पहले मैंने दिया था रिपेयर करके, और फिर से ये फॉल्ट आ गया साउंड का। तो वही फॉल्ट को अब जो है मुझे रिपेयर करके देना है। तो अब मैंने इसमें कुछ ऐसा सोचा है कि इसमें एक अलग से किट लगाने का। और अलग से जो मैं किट लगाऊंगा दोस्तों, इसमें जो पहले हमारा साउंड का ऐसी लगा हुआ था, ये 7297 TDA 7297 का ये ऐसी लगा हुआ था। अब मैं इसमें अलग से ऐसा कनेक्शन करूंगा ऑडियो का, जो कि हमारा प्रोसेसर ऐसी से इस ऑडियो ऐसी का जो है संलग्न रहेगा, यानी कनेक्टिंग रहेगा, ना कि इस ऐसी से डायरेक्ट हमारा AV सॉकेट को कनेक्टिंग रहेगा। अगर हमारा डायरेक्ट AV सॉकेट को कनेक्टिंग रहेगा तो हमारा टीवी से जो है साउंड, जैसे मैं रिमोट से कम ज़्यादा करता हूं, तो टीवी के रिमोट से कम ज़्यादा नहीं होगा वॉल्यूम, और इस कारण से जो है टीवी में एक सनसनाहट बनी रहेगी और कस्टमर को वो परेशानी होगा। क्योंकि वो करेंगे क्या, सेटअप बॉक्स से अगर साउंड कम भी कर देंगे, तो अगर हमारा टीवी से साउंड कम नहीं होगा तो उस टाइम क्या होगा, जो हमारे टीवी के अंदर में ग्रिड फैला हुआ रहेगा, क्योंकि डायरेक्ट हम यहाँ से ग्रिड वहाँ पे दे देंगे, तो वो हमारा फिर प्रोसेसर ऐसी के माध्यम से नहीं रहेगा, तो कंट्रोलिंग नहीं होगा साउंड का। ये तो आप भी जानते हैं। तो इसलिए मैं कनेक्शन कुछ इस प्रकार करूंगा कि हमारा प्रोसेसर ऐसी से होते हुए ग्रिड हमारा AV सॉकेट में जाएगा, और AV सॉकेट में जा करके वहाँ हमारा ये सेटअप बॉक्स का नॉन ग्रिड मिल करके दोनों आपस में तालमेल से काम करेंगे और अच्छी तरह से काम करेंगे। तो मैं, चलिए सबसे पहले मैंने क्या किया है, कुछ काम मैं इसमें करके रखा हूं। मैं ये मैंने ऐसी इसका निकाल लिया है, और अच्छी तरह से इस सतह को, जो हमारा साउंड ऐसी का सेक्शन है, इसको मैंने साफ कर दिया है। और साफ करने के बाद जो है कुछ मैंने इसमें, ये आपके टाइम बचत के लिए और वीडियो लंबा ना हो इस वजह से हमने एक 6283 नंबर का IC का बोर्ड ले लिया है, और इस बोर्ड को हम इसमें कनेक्ट करेंगे। और कनेक्ट कैसे करेंगे ये हम थोड़ा आपको जानकारी देते हुए दिखाएंगे, और साथ ही साथ मैं आपको टीवी को चेक करके भी दिखाएंगे कि हमारा जो साउंड है प्रोसेसर ऐसी से तालमेल कर रहा है या नहीं कर रहा है। पिछला वीडियो अगर साउंड वाला प्रॉब्लम का आपने नहीं देख रखा है, हालांकि उसमें ऐसी नहीं खराब था दोस्तों, और भी कुछ प्रॉब्लम था। ऐसी भी ठीक था, स्पीकर भी ठीक था, सप्लाई भी ठीक था। फिर हमने उसमें कुछ ऐसा तरकीब सोचा जिसमें कि जो है वो हमारा काम हो गया था, लेकिन वो ज़्यादा दिन चला नहीं। अभी जो है मैं आपको इस वजह से इसमें अभी मैं दूसरा ऐसी किट लगा रहा हूँ। दूसरा ऐसी किट लगाने का सबसे जो पहला प्रोसेस है हमारा, ये माइनस प्लस सप्लाई, क्योंकि जहां हमें 15 वोल्ट सप्लाई मिल रही है, जो ऐसी हमारा ये 7297 का लगा हुआ था, उसको भी हमें 15 वोल्ट सप्लाई मिल रही थी। तो हम इसी जगह से जो है इसका
पॉजिटिव सप्लाई ले लेंगे। और अगर हमारे इस किट में कैपेसिटर नहीं भी है तो भी हमें कोई दिक्कत नहीं है। आप देख सकते हैं इसमें हमारा कोई कैपेसिटर नहीं है। तो यहाँ जो हमारा आईसी का सप्लाई आ रहा है, यहाँ पे डबल कैपेसिटर है लगा हुआ। एक यहाँ पे है 1025 का और एक हमारा यहाँ पे है 1025 का। तो यहाँ से हमारा जो सप्लाई पॉजिटिव सप्लाई आ रहा है वो हमारा स्ट्रॉन्ग है। इस वजह से हम इसमें कैपेसिटर नहीं भी लगाएंगे किट में तो हमारा चल जाना चाहिए। तो चलिए, सबसे पहले हमने सप्लाई का कनेक्शन कर दिया है। टीवी को अभी हमने ऑफ कर रखा है। आप देख सकते हैं कि मेरा टीवी अभी ऑफ है। और आप भी कभी अगर वायरिंग वगैरह करें या काम कुछ करें तो टीवी को ऑफ करके ही करें, इसमें आसानी होता है। जो अब मुझे क्या करना है दोस्तों, इसके जो पहले वाला आईसी था, इस आईसी के 2 पिन इधर का और 2 पिन इधर का स्पीकर के लिए था, यानी लेफ्ट और राइट। यानी इसमें जो 1 2 3 4 पिन दे रखा है दोनों साइड के स्पीकर के लिए। उसमें हमारा 1 पॉइंट ये हो गया, 1 पॉइंट ये हो गया एक स्पीकर के लिए, 1 पॉइंट ये हो गया और 1 पॉइंट ये हो गया एक स्पीकर के लिए। अब इसमें क्या है, जो इसमें तो नेगेटिव और पॉजिटिव जो स्पीकर को मिलता है वो हमारा आईसी के अंदर से ही आया था। लेकिन जो हमारा ये 6283 आईसी है, इसका हमें नेगेटिव अलग देना पड़ेगा और इसका जो आईसी का सप्लाई है वो अलग देना पड़ेगा। तो हम एक दोनों स्पीकर का एक पिन को नेगेटिव कर लेते हैं। जैसे कि एक मैंने ये कर लिया और एक दूसरे साइड वाला जो है हमारा, इसको हमने नेगेटिव कर दिया। अब बचा हमारा इस स्पीकर का एक वायर और एक इस स्पीकर का एक वायर। तो उसके लिए हमने क्या किया है, जो हमारा ये इस आईसी से हमारा स्पीकर का सप्लाई आता है, तो इसको हम एक वायर को या तो यहाँ जोड़ दें या तो फिर यहाँ से चल के जो यहाँ ऐसे करके आया हुआ है, एक यहाँ जोड़ सकते हैं और एक हमारा ये वाला हमारा चल के ऐसे यहाँ पे आया हुआ है, तो इसके लिए तो यहाँ जोड़ सकते हैं। ये हमारा दोनों आईसी का दोनों स्पीकर का वायरिंग हो गया। अब इसमें ये ग्रिड जो है हमारा, जो हमारा 6283 आईसी से ग्रिड निकलता है, इसको हमें इसके नॉन ग्रिड में सेट करना है। तो यहाँ हमें पिन नंबर 8 और 9 से, इस 7297 के पिन नंबर 8 और 9 से जो ग्रिड निकला है, यहाँ हम आईसी तो निकाल दिए हैं, तो इधर से कोई शॉर्टिंग तो रहेगा नहीं। तो यहाँ से चल के यहाँ हमारा आया है, ये ऐसे करके यहाँ आया है और यहाँ से यहाँ आया है और यहाँ से ये आप देख सकते हैं, ये जम्फर के द्वारा यहाँ आया है। और यही हमारा आईसी के इस पिन पे आया हुआ है। ये आप देख सकते हैं स्पीकर आउट। तो ये जो पिन है हमारा, यही पिन हमारा इस आईसी से यहाँ से कनेक्ट होता है। तो ये जो हमारा पिन है, यहाँ पे हम इसको जोड़ देंगे। 6283 आईसी का जो हमारा ग्रेड पिन है, यहाँ पे हम जोड़ देंगे और यहाँ पे जोड़ने के बाद हमारा यहाँ से ऐसे करके आईसी में चला गया। अब मुझे लगता है जो अगर मैं टीवी को चालू करूं तो हमारा टीवी से आवाज़ आएगा। और मैं एक बार किट को पलटी करके आपको दिखा दूं कि आपको भी विश्वास हो जाए जो हमारा आईसी हमने निकाल रखा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ का आईसी हमने निकाल रखा है और टीवी अभी कोड हमने लगा रखा है। और चलिए मैं एक बार टीवी को सप्लाई देता हूँ। ये हमारा टीवी को मैंने सप्लाई दे दिया, ये हमारा सेटअप बॉक्स का मैंने सप्लाई दे दिया। और आप सुन सकते हैं जो हमारा आवाज आ गया है। तो आप सुन सकते हैं आवाज कि मैंने जो कम किया है, अभी 0 हो गया है। तो 0 पे हमारा, ये मैंने रिमोट से अभी कम किया साउंड, 0 हो गया है। और अब मैं बढ़ाता हूँ आवाज। पूरा वीडियो नहीं दिखा रहा हूँ दोस्तों, पिक्चर का जो
कॉपीराइट का दावा आ जाता है। तो आप सुन सकते हैं इसका आवाज़ जो है हमारा प्रोसेसर ऐसी से मैच कर रहा है, तभी मेरा जो है ये टीवी का रिमोट काम कर रहा है इस पे। तो मैं कुछ मदद करा? नहीं, कोई जरूरत इस तरह से अगर आप वायरिंग करते हैं तो आपका जो है टीवी कंप्लीट चलेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने जो है ये वायरिंग कर रखा है, और इस तरह से आप लोग भी वायरिंग कीजिए। मैं टीवी अभी वायर निकाल करके फिर से मैं कंफर्म कर देता हूँ, तो ये टीवी का ही आवाज़ आ रहा है। तो आपने देख लिया कि मैंने साउंड का जो है वायर निकाला एवी कॉर्ड, तो तुरंत हमारा साउंड बंद हो गया। मेहरबानी जी, पर मैं अपनी रसोई च ना किसी ओपरे बंदे नहीं बनन दिंदी। परौनी है ना, परौनी बन के रह, जिन्ना चिर भी रहना इस घर च। इस तरह से जो है आप लोग किसी भी टीवी में इस किट को सेट कर सकते हैं और बढ़िया साउंड होगा, कोई दिक्कत नहीं। मैं अभी ऐसी का भी टच करके देखता हूँ तो कोई दिक्कत नहीं है। और ये मैं हीट सिंक निकाल लूँगा, और ये हीट सिंक निकालने के बाद में ये हीट सिंक को इस पे सेट करके कस्टमर को दे दूंगा। कस्टमर को कुछ भी पता नहीं चलेगा और अच्छा खासा ये टीवी काम करेगा, सर्विस करेगा। कभी कभी क्या होता है, इसका साउंड का जो हमारा ट्रैक होता है उसमें मिसिंग आ जाती है दोस्तों। तो इस सिचुएशन में आप अगर ऐसी बार बार बदलते रहते हैं, या क्योंकि ये बहुत पुराना किट हो गया है अब LG, सैमसंग, सोनी ये सब, तो इस वजह से जो है आपको अगर ज़्यादा परेशानी हो रही है तो इस किट का इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो फिर से मिलते हैं आप सभी दोस्तों से नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग। ताइयों तो पूछ रहे हैं, वैसे भी ये किटा की कम है कि अरमान साहब को पता लग जाए कि सिंपल उन्होंने शुभ चिंतक नहीं है।